तो फाइनली गाइज मेरे पास आ चुका है नॉइज का ईयरबड्स और ये है नॉइज का ट्रू वायरलेस ईयरबड्स का कंप्लीट बॉक्स। इसकी खास बात यह है कि इसमें ब्लूटूथ टेक्नोलॉजी 5.0 का इस्तेमाल किया गया है और इसमें टाइप सी चार्जिंग पोर्ट दिया गया है। और दोस्तों फिलहाल अमेजॉन पर इसकी कीमत है 2299 रुपये। हालांकि फेस्टिवल सीजन के बाद इसकी कीमत हो जाएगी 2499 रुपये या उससे भी ज़्यादा। तो इस वीडियो में इसकी अनबॉक्सिंग करेंगे और बात करेंगे के फीचर्स के बारे में। तो वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आप इस वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। और दोस्तों अगर अभी तक आपने मुझे इंस्टाग्राम पर फॉलो नहीं किया है तो इंस्टाग्राम पर तो फॉलो कीजिएगा ही, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस करके ऑल नोटिफिकेशन को भी ऑन कर दीजिएगा। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। दोस्तों ये है नॉइज ट्रू वायरलेस ब्लूटूथ ईयरबड्स का कंप्लीट बॉक्स और इस बॉक्स के पीछे अगर आप देखेंगे तो यहाँ पर कुछ हाइलाइट्स दिए गए हैं, जैसे कि फुल टच कंट्रोल, IPX4 वाटर असिस्टेंट, 20 आवर टोटल प्ले टाइम, USB टाइप सी चार्जिंग पोर्ट और दोस्तों यहाँ पर भी कुछ डिटेल दिया गया है। तो चलिए सबसे पहले तो इस बॉक्स को ओपन कर लेते हैं। दोस्तों इस बॉक्स के अंदर आपको ये सारी चीजें देखने के लिए मिल जाती हैं। ईयरबड्स का बेहतर इस्तेमाल करने के लिए आपको यूजर मैनुअल दिया गया है और 1 ईयर का वारंटी कार्ड दिया गया है। चार्जिंग केस को चार्ज करने के लिए आपको USB टाइप सी चार्जिंग केबल दिया गया है और आपको एक चार्जिंग केस दिया गया है जिसके अंदर आपको ईयरबड्स देखने के लिए मिल जाते हैं। तो चलिए इन सभी को साइड करते हैं और बात करते हैं चार्जिंग केस और ईयरबड्स के बारे में। दोस्तों यह है नॉइज ईयरबड्स का चार्जिंग केस और इसकी फिनिशिंग बहुत ही बढ़िया तरीके से किया गया है और अगर आप देखेंगे तो ऊपर नॉइज की ब्रांडिंग की गई है जो इसे और भी ज्यादा प्रीमियम लुक देता है। और दोस्तों अगर आप यहाँ पर देखें तो आपको एक LED लाइट इंडिकेटर देखने के लिए मिल जाता है जो इसकी बैटरी चार्जिंग को इंडिकेट करता है। और दोस्तों यहाँ पर अगर आप देखेंगे तो आपको एक USB टाइप सी चार्जिंग पोर्ट देखने के लिए मिल जाता है जिससे कि आप इस चार्जिंग केस को चार्ज कर सकते हैं। और दोस्तों इस चार्जिंग केस की बैटरी 500 mAh की है जिससे कि आप एयरबड्स को तकरीबन 4 से 5 बार कंप्लीट फुल चार्ज कर सकते हैं। तो चलिए चार्जिंग केस को ओपन करते हैं और देखते हैं कि इसके अंदर का डिजाइन कैसा है। अब दोस्तों अगर आप देखेंगे तो कुछ इस तरह का डिजाइन आपको देखने के लिए मिल जाता है और अंदर की भी फिनिशिंग बहुत ही बढ़िया तरीके से किया गया है। अब दोस्तों यहाँ पर आपको चार्जिंग पिन्स देखने के लिए मिल जाते हैं जिनसे कि आप एयरबड्स को चार्ज कर सकते हैं। तो चलिए अब बात करते हैं एयरबड्स की। अब दोस्तों आपको आईसी व्हाइट कलर के कुछ इस तरह के ईयरबड्स देखने के लिए मिल जाते हैं। यहाँ पर अगर आप देखेंगे तो नॉइज की ब्रांडिंग की गई है जो इसे और भी ज्यादा प्रीमियम लुक देता है। और दोस्तों इस तरह के ईयरबड्स मुझे पर्सनली बहुत ही ज्यादा पसंद हैं। अब दोस्तों अगर इन ईयरबड्स के डिजाइन की बात करें तो आप देख सकते हैं इनको बहुत ही बढ़िया तरीके से डिजाइन किया गया है और दोस्तों आपको फुल टच कंट्रोल देखने के लिए मिल जाता है। और दोस्तों अगर आप यहाँ पर देखेंगे तो आपको चार्जिंग पॉइंट्स देखने के लिए मिल जाते हैं। इन पर फिल्म लगा हुआ है तो मैं इस फिल्म को रिमूव कर देता हूँ और इन ईयरबड्स को एक बार चार्जिंग केस में डाल करके इन्हें ऑन कर लेता हूँ। अब दोस्तों आप इन ईयरबड्स को चार्जिंग केस से बाहर निकालेंगे तो यहाँ पर आप देख सकते हैं आपको लाइट इंडिकेटर देखने के लिए मिल जाते हैं। और दोस्तों इन ईयरबड्स में आपको इनबिल्ट माइक दिया गया है और इन ईयरबड्स की मदद से आप हैंड फ्री कॉलिंग कर सकते हैं। दोस्तों इन ईयरबड्स की खास बात यह है कि ये बहुत ही ज्यादा लाइट वेट हैं जिससे कि आप इन ईयरबड्स को रेगुलर इस्तेमाल कर सकते हैं। और दोस्तों अगर आप जिम करते हैं, रनिंग करते हैं, वर्कआउट्स करते हैं तो IPX4 स्वेट रेसिस्टेंट रेटिंग दी गई है। और दोस्तों इन ईयरबड्स में ब्लूटूथ टेक्नोलॉजी 5.0 का इस्तेमाल किया गया है। अब दोस्तों अगर बात करें प्ले टाइम की तो अगर आप इन ईयरबड्स को एक बार कंप्लीट फुल चार्ज करते हैं तो ये आपको तकरीबन 4 घंटे का प्ले टाइम देते हैं। और दोस्तों विद चार्जिंग केस ये आपको 20 आवर्स का प्ले टाइम देते हैं। अब दोस्तों मैं इस ईयरबड्स को तकरीबन 5-6 घंटे से इस्तेमाल कर रहा हूं और 5-6 घंटे तक इस्तेमाल करने के दौरान मैंने इसे एक बार चार्ज भी कर लिया है तो मुझे आइडिया भी मिल गया कि ये आपको तकरीबन 4 घंटे का प्ले टाइम दे सकता है। अब दोस्तों 5-6 घंटे इस्तेमाल करने के बाद अब हम बात करते हैं इसके साउंड क्वालिटी की,
कॉलिंग क्वालिटी की और रेंज की। तो सबसे पहले बात करते हैं साउंड क्वालिटी की। मैंने 10-12 गाने सुने यूट्यूब से और दोस्तों 5-6 सॉन्ग में Amazon म्यूजिक से सुना हूं, तो इसकी म्यूजिक क्वालिटी मुझे बहुत ही ज्यादा पसंद आई। और दोस्तों इसमें जो डीप बेस दिया गया है पर्सनली मुझे बहुत ज्यादा पसंद आया। और दोस्तों इसका वोकल भी बहुत ही तगड़ा है। और दोस्तों अगर मैं इसकी कॉलिंग क्वालिटी की बात करूं तो मैं एक ही नंबर पर तकरीबन 3 बार 5 मिनट तक कॉल करके इसकी कॉलिंग क्वालिटी टेस्ट किया हूं। मुझे कॉलिंग क्वालिटी में किसी भी तरह की कोई दिक्कत नहीं लगा। कॉलिंग क्वालिटी इसका बिल्कुल परफेक्ट है। अब दोस्तों बात करते हैं रेंज की। तो ये आपको 10 मीटर का रेंज देता है, यानी कि आप 10 मीटर के अंदर इस ईयरबड्स को इस्तेमाल कर सकते हैं। आपको किसी भी तरह की कोई प्रॉब्लम नहीं आने वाली है। अब दोस्तों अगर आप इस ईयरबड्स को परचेज करना चाहते हैं तो इसका लिंक मैं दे दिया हूं इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में। आप इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जा करके इस ईयरबड्स को परचेज कर सकते हैं। Amazon पर फिलहाल इसकी प्राइस है 2299 रुपए। हालांकि फेस्टिवल सीजन के बाद इसकी प्राइस हो जाएगी 2499 रुपए या उससे भी ज्यादा। तो अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो आप इस वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और इसी तरह की और भी इंटरेस्टिंग वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस करके ऑल नोटिफिकेशन को भी ऑन कर दीजिएगा। तो बस आज की वीडियो में इतना ही। थैंक्स फॉर वॉचिंग, बाय बाय, टेक केयर।